है ऑपरेटर बोल में भेजिंदा उन्नी ते बंदा आहे जे बेवकूफ है हां जरा से देखा करा फोन में ए पोंगा साहब आए याहो खुले शीशे में ऊपर नहीं ठीक है मां चलिए एसी होना भी उतरना एसी सारी नहीं चलता जेसीबी च भी है आई ना जब पहले बोला यार सारे फोन वाले देख लो ये उड़ा गया मुस्लिम में करना कितने को बंदे आ देखो आ देखो वो सहारा भी करा ये बयान ध्यान दो ले आऊं बिसल ले आऊं मैं ज्यादा मंडली सीन भी हो जाता जहान दे छाई मान ले तेरा गलाया बंदा छाई मालिक जाना है इधर जाना है सीधे बोले हां तू मैं करदा है चाचे को करना है गंजे इन्हें उल ले यार वो भी आंदी उधर ही बड़े राम बनेगा कहते सब क्यों तेरे जब मेरा टासा लगा ना पकड़ना लगते हैं मेरा ये मार वो टायर च कोई गां दे दे इधर थल्ले ते कितने ना दुकान हेलो बाबू जी है नहीं करी वो घुमा दी मैं आमने थल्ले नु आमने ये मेरे वाला पैसे देना बड़ा महंगा अमर बहादुर ऑपरेटर